सो वी आर गोइंग टू चेक द लो आरपीएम वाला शिट। इसमें भी आपको आरपीएम वाला मीटर नहीं मिलता है, तो आपको ऐसे ही देखना पड़ेगा। सो यस, वी आर इन अ 6th गियर एंड ना नहीं, अरे अभी भी मतलब देखो, ऑनेस्टली स्पीकिंग स्पीड इज़ वेरी लो, तो इस स्पीड से उठना इज़ अ टास्क। सो आई डोंट थिंक सो कि बाकी अगर आप 30-40 पे हो तो इट्स लाइक 6 गियर पे तो आराम से उठ जाएगा, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। अब काफ़ी लोग मुझे पूछते हैं कि हाई स्पीड पे चेक क्यों नहीं करते। नहीं भाई, मुझे मेरी जान प्यारी है और मुझे नहीं बनाना इस तरह से कंटेंट।